हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्वीट्स एंड स्पाइस। आज हम बनाएंगे दो हॉट ड्रिंक बनाएंगे जो ज़्यादातर विंटर में यूज़ किया जाता है या तो फिर अगर किसी की तबीयत ख़राब हो, सर्दी वगैरह में भी पिया जाता है। एक हम बनाएंगे आटे से, गेहूं का आटा जो है नॉर्मल रोटी के लिए जो लेते हैं वही आटा है, ये 1 टेबलस्पून आटा है। और एक हम बनाएंगे बेसन से, ये बेसन भी मैंने 1 टेबलस्पून लिया हुआ है। इसके लिए और चाहिए खड़े मसाले चाहिए थोड़े से, दालचीनी है, पेपरकॉर्न है, काली मरी जो बोलते हैं वो है, और लौंग है, और अजवाइन है, थोड़ी सी अजवाइन ली है मैंने। गुड़ लेना है और घी चाहिए। एक टुकड़ा अदरक का लिया है हमने, ये पूरा नहीं यूज़ करेंगे, हम थोड़ा सा ग्रेट करके लेंगे इसमें से। ये सारे इंग्रेडिएंट्स दोनों ड्रिंक के लिए इनफ हो जाएंगे, एक्सेप्ट गुड़। हमको गुड़ शायद चाहिए तो हम ज़्यादा लेंगे। गरम पानी लिया हुआ है मैंने। तो पहले एक हम जो बनाएंगे आटे से बनाते हैं पहले, उसके लिए हम पैन को गरम करने के लिए रखेंगे। उसमें घी लेंगे पहले, टू टेबलस्पून जितना घी लिया हुआ है मैंने इसमें अभी। अगर किसी को घी से प्रॉब्लम होती है तो थोड़ा कम भी कर सकते हैं इसे। ड्राई कफ वगैरह के लिए भी ये बहुत अच्छे से यूज़ होता है। घी हल्का सा गर्म होगा तब हम उसमें एक चुटकी जितना अजवाइन डालेंगे। बस इतना ही लेना है, एक चुटकी जितना ही अजवाइन लेनी है हमें। 2 मरी लेंगे, साबुत लेना है। छोटे छोटे 2 टुकड़े दालचीनी के लेंगे। एक लौंग लेंगे, इस तरह से साबुत लौंग जो फूल वाला है वो लेंगे। इसको हल्का सा गर्म होने देते हैं। आप देख सकते हैं थोड़ा सा क्रैकल होना शुरू हो गया है अजवाइन को। इसी टाइम पे हम आटा ले लेंगे पहले। 1 टेबलस्पून जितना ही लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। आप देख सकते हैं घी में बिल्कुल घुल गया है, उतना ही लेना है। आटा बिल्कुल सूखा नहीं लेना चाहिए, उतना घी लेना ज़रूरी है हमें। इसको ब्राउन होने तक सेकना है हमें। ये आप अगर ज़्यादा खड़े मसाले, लौंग, दालचीनी ये सब ना लेके, एक चुटकी अजवाइन लेके, अगर आप बच्चों के मील में, जब छोटे बच्चे खाना शुरू करते हैं उस टाइम पे सूप वगैरह देते हैं, वो टाइम पे एक मील आप ये भी दे सकते हो। ये इस तरह से इतना ब्राउन करना है हमें। उसी टाइम पे फटाफट हम गर्म पानी ऐड करेंगे इसमें। बिल्कुल परफेक्ट माप है ये। 1 टेबलस्पून जितना आटा है तो 1 गिलास पानी चाहिए। अगर आप लिक्विड फॉर्म पे पीना चाहते हैं तभी। अगर थोड़ा गाढ़ा रखना है तो आप थोड़ा कम पानी यूज़ कीजिए। इसको 1 मिनट तक बॉईल होने देना है। इस तरह से बॉईल आना शुरू हो गया है। हम 1.5 टेबलस्पून या 2 टेबलस्पून जितना गुड़ लेंगे। गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए तब तक उबालना है, फिर रेडी हो जाएगा हमारा ड्रिंक। अदरक ग्रेट कर लेंगे थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा लेना है। 1/4 टीस्पून जितना ही लेना है। तो फ्रेंड्स, रेडी है हमारी पहली राब बनके। हम गुजराती इसे घर में राब बोलते हैं। वैसे बड़े छोटे बच्चे बूढ़े सबके लिए, अगर कभी विंटर में या तो कोई सर्दी जुकाम है किसी को तो तभी हमारे घर पे ये बनता है। तो ले लेते हैं सर्व करने के लिए। अगर किसी को अजवाइन ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप कम यूज़ कीजिए, या तो फिर अभी पीने के टाइम पे आप छान के ले सकते हैं। सेकंड राब बनाते हैं बेसन वाली। बेसन के लिए हमने दूध लिया है, जो पहले आटे का बनाया उसके लिए पानी चाहिए। इसके लिए हम दूध या पानी कुछ भी ले सकते हैं। अभी यहाँ पर हम दूध ले रहे हैं। तो पहले घी लेते हैं,
2 टेबलस्पून जितना और घी लेंगे। सेम चीज़ें, दालचीनी का टुकड़ा, 1 लौंग, 2 पेपरकॉर्न, मरी जो बोलते हैं हम, साबुत मरी है 2, 1 चुटकी जितनी थोड़ी सी ही अजवाइन ले रहे हैं हम। आप अपने हिसाब से अगर थोड़ा कम या ज़्यादा करना है तो कर सकते हैं बिल्कुल। जब छोटे बच्चों के लिए बनाते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है, एज ए मील बनाते हैं, तो ये सारे खड़े मसाले जो चाहिए हमें वो नहीं लेना है। सिर्फ 1 चुटकी या आधी चुटकी अजवाइन लेना है और वो भी छान के पिलाना है उनको। बेसन ऐड करेंगे, मीडियम आंच पे इसे हल्का सा भून के ब्राउन कलर हो जाए तब तक भूनना है हमें। छोटे बच्चों के लिए आटा जो गेहूं का कि हमने आटा लेके किया उससे भी ज़्यादा अच्छा है बेसन वाला, क्योंकि चेस्ट में जैसे कफ जमा होता है उसको ड्राई करने के लिए ये बहुत अच्छे से काम करता है बेसन का। अगर आप चाहे तो पानी के साथ भी दे सकते हैं, दूध के साथ भी दे सकते हैं। मीडियम फ्लेम पे इसे रोस्ट करना है हमें। अभी हमने ये बनाने के लिए यहाँ पर गुड़ लिया हुआ है। अगर आप चाहे तो शक्कर के साथ भी इसे बना सकते हैं। थोड़ा सा अदरक ग्रेट कर लेंगे इसमें। बिल्कुल टाइम नहीं लगता, ये बहुत फटाफट से हो जाता है। दूध या पानी जो भी लें उसको गर्म करके लेना है। अभी हम दूध ले रहे हैं तो दूध ऐड कर रही हूँ मैं। एक साथ से ही ऐड कर देना है फटाफट, क्योंकि दूध गर्म है और बेसन भी भुना हुआ है, गरम है, बिल्कुल गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और फटाफट भून जाएगा। बस घी अच्छे से लेना है आपको इसमें। आटा अगर घी में पूरा घुला हुआ होगा तो गुठलियाँ बिल्कुल नहीं बनेगी। दो मिनट तक उबालेंगे इसे अच्छे से। देख सकते हैं बिल्कुल गुठलियाँ नहीं बन रही है इसमें, एकदम अच्छे से लिक्विड घुल गया है। अब हम गुड़ ऐड कर देंगे। ऑलमोस्ट 2 टेबलस्पून जितना आटा लिया हुआ है उतना ही गुड़ भी लिया है। बेसन जितना है उतना ही गुड़ है। एक बॉईल ले लेंगे, गुड़ अच्छे से पिघल जाए उतनी देर। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अच्छे से गाढ़ा हो गया है, ये भी तन के बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। आप चाहें तो इसमें 1 चुटकी हल्दी भी ले सकते हैं, अभी हमने नहीं लिया है, मगर आप चाहें तो ले सकते हैं। एक्चुअली ये विंटर के लिए है, मगर हम अभी दे रहे हैं क्योंकि अभी ये कोरोना का जो टाइम चल रहा है सबका, क्वारंटाइन में कुछ हॉट ड्रिंक पीना है सबको, तो उसके लिए ये हेल्दी वर्जन है, इसलिए ये वीडियो हमने अभी बनाया है। तो फ्रेंड्स अभी ये कोरोना के टाइम पे हमने ये बनाया है, गुजराती रेसिपी है। अब कहीं पे भी बहुत सारे लोग बनाते भी होंगे, मगर हमने फिर से याद दिलाने के लिए ये किया है। प्लीज़ घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमारी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। थैंक यू।